हेलो दोस्तों, आज फिर एक नई वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज इस वीडियो में आपको बताया जाएगा कि आप नो कॉपीराइट फ्री म्यूजिक वीडियो या इमेज कहां से डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, आपको दो स्टेप बताई जाएंगी। दोस्तों, उन दोनों स्टेपों से आप डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, आपको स्टेप बाय स्टेप दो ट्रिक बताई जाएंगी। दोस्तों, उन दोनों ट्रिकों से आप डाउनलोड कर सकते हैं। आपको वीडियो के बैकग्राउंड के अंदर यूज कर सकते हैं। अच्छे अच्छे जो म्यूजिक है, इमेज है, वो वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। और दोस्तों, आप वहाँ पे वीडियो, म्यूजिक या इमेज अपलोड करके पैसा भी कमा सकते हैं। दोस्तों, आपको दो ट्रिक बताऊंगा। दोस्तों, वीडियो को पूरा देखना, बीच में स्किप ना करना। और तो दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना, पास ही बेल आइकन पे ऑल प्रेस कर देना, जिससे हर लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों, आपको सभी यूट्यूबर कई प्लेटफॉर्म बताएंगे, लेकिन मैं दोस्तों आपको एक ऐसा प्लेटफॉर्म बताऊंगा जहां से आप नो कॉपीराइट म्यूजिक, वीडियो, इमेज डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। हेलो दोस्तों, आपको मोबाइल के किसी भी एक ब्राउज़र से आपको ओपन हो जाना है। अगर दोस्तों आप पीसी यूज करें तो दोस्तों पीसी के एक ब्राउज़र से आपको ओपन हो जाना है। दोस्तों, अगर मोबाइल यूज कर रहे हैं तो दोस्तों पहले आपको इसको डेस्कटॉप वर्जन पे करना होगा। जो आप कैसा भी ब्राउज़र ओपन कर रखे हैं उसको पहले आपको डेस्कटॉप वर्जन पे कर लेना है। अगर दोस्तों आप इसको डेस्कटॉप वर्जन पे नहीं करते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पे सर्च बॉक्स में आपको विकीमीडिया टाइप करना है। यहाँ पे विकीमीडिया है। दोस्तों, विकीपीडिया आपको टाइप नहीं करना। दोस्तों, विकीपीडिया के अंदर हम पोस्ट पढ़ सकते हैं। दोस्तों, विकीमीडिया के अंदर हम पोस्ट डाल भी सकते हैं। पोस्ट डाल के यहाँ से हम पैसा भी कमा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, यहाँ से हम नो कॉपीराइट इमेज, नो कॉपीराइट वीडियो, नो कॉपीराइट सॉन्ग यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। इस वाले पे आपको क्लिक कर देना है, विकीमीडिया कॉमन्स। इस वाले पे आपको क्लिक करना है। जैसे दोस्तों हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमें ओल्ड इमेज भी देखने को मिलेंगी। दोस्तों यहाँ से मैं देखो कितनी अच्छी इमेज है। दोस्तों यहाँ पे नीचे आते हैं हम, बहुत अच्छी अच्छी इमेज है। दोस्तों यहाँ पे हम जो पोस्ट हैं वो भी डाल सकते हैं, पिक्चर के आप हैं वो भी डाल सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप जो अच्छी वीडियो है वो भी अपलोड कर, वीडियो या इमेज या कोई भी साउंड है उसको आप अपलोड कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, से अपलोड कर सकते हैं। तो आपको किस तरह वो इमेज डाउनलोड करनी है। अगर दोस्तों आपको नो कॉपीराइट इमेज चाहिए तो यहाँ पे आपको इमेज दिखाई दे रही है, ये इमेज पे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे एक सबसे अच्छी बात ये है कि यहाँ पे हम 5 साल 10 साल पुरानी जो इमेज हैं उन्हें भी हम यहाँ से ले सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे आपको कोई चार्ज नहीं लगता है। दोस्तों आप इन्हें फ्री के अंदर ले सकते हैं, वो भी नो कॉपीराइट। अगर आप इन्हें यूट्यूब वीडियो के अंदर यूज़ करते हैं तो आपको जो कॉपीराइट क्लेम मिलता है वो कॉपीराइट क्लेम भी नहीं मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पे आपको पहले इमेज वाले पे क्लिक कर देना है, यहाँ से आपको इमेज मिल सकती हैं। दोस्तों यहाँ से आपको कैटेगरी है, जो आपकी कौन सी इमेज चाहिए वो इमेज यहाँ से आप देख सकते हैं। यहाँ पे मैं इस वाले पे क्लिक कर देता हूँ। चलते हैं, देखो दोस्तों ये अच्छी अच्छी इमेज आ रही है। नीचे आप देख लेना, ये आपको इमेज देखो दिखा देता हूँ। दोस्तों लोड हो रही है। दोस्तों देखो कितनी फुल एचडी इमेज है। मैं आपको, आप मेरे मोबाइल की स्क्रीन पे देख रहे हैं। दोस्तों आप इसको डाउनलोड करना चाहते हैं तो दोस्तों आपको पहले इस पर प्रेस करके रखना है। यहाँ पे डाउनलोड इमेज पे आपको क्लिक कर देना है। तो दोस्तों ये इमेज डाउनलोड हो गई है। आपको दोस्तों बहुत अच्छी अच्छी इमेज यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों आप यहाँ पे क्लिक करके भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ से तो आप इमेज, आपको कैसी इमेज चाहिए आपको यहाँ पे कैटेगरी दे रखी है, उन कैटेगरी पे क्लिक करके आप उन इमेजों को डाउनलोड कर सकते हैं। देखो दोस्तों ये भी अच्छी इमेज है, मैं इसको डाउनलोड कर, दोस्तों यहाँ से क्लिक करता हूँ मैं डाउनलोड इमेज पे, इसको डाउनलोड कर लेता हूँ, फिर बैक आ जाता हूँ। यहाँ से तो दोस्तों आप इमेज डाउनलोड कर सकते हैं। एचडी इमेज हैं, बहुत अच्छी हैं दोस्तों। इस पर यहाँ पे पुरानी इमेज हैं, 5 साल 10 साल 15 साल पुरानी इमेज है, उन्हें भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। बहुत
अच्छी अच्छी इमेज हैं, फुल एचडी इमेज हैं। दोस्तों ये वीडियो भले ही लंबी हो जाए लेकिन आपको कॉपीराइट की जो कॉपीराइट क्लेम आता है, जो नो कॉपीराइट यहाँ पे इमेज वीडियो सॉन्ग मिलते हैं। तो दोस्तों वीडियो भले ही लंबी हो जाए लेकिन बहुत अच्छी वीडियो होने वाली है। तो दोस्तों अगर आपको यहाँ पे वीडियो चाहिए, कैसी वीडियो चाहिए, यहाँ पे चलो वीडियो पे हम क्लिक करते हैं। अगर आपको नो कॉपीराइट वाली वीडियो चाहिए, यहाँ पे आपको नीचे आना है। तो दोस्तों यहाँ से जो कैटेगरी है उनको चूज़ कर लेना। दोस्तों फ़िलहाल मुझे वीडियो डाउनलोड नहीं करनी है, तो दोस्तों आप यहाँ से कैटेगरी है उन कैटेगरी को चूज़ कर लेना है, उन कैटेगरियों पे डाउनलोड कर लेना। दोस्तों आपको पूरी वीडियो यूज़ नहीं करनी है। दोस्तों अगर यही वीडियो किसी दूसरे यूट्यूबर ने आपको डाउनलोड करके यूज़ कर रखी है, तो आप भी अगर यूज़ करते हैं तो जो कॉपीराइट है जो यूज़ कर रखा है वो आपको फेक कॉपीराइट दे सकता है, लेकिन वैसे आपको कॉपीराइट नहीं आएगा। दोस्तों जो आपको कॉपीराइट यहाँ से डाउनलोड करने के बाद आपको कोई कॉपीराइट देता है वो फेक कॉपीराइट होता है। अगर आप थोड़ा ही यूज करें, इसमें जो वीडियो है, वीडियो के आपकी 15 मिनट की वीडियो, आप पूरा 15 मिनट का जो है वो साउंड है वो यूज़ नहीं करें, कम यूज़ करें, थोड़ा कम कर लें, जिससे कि आपको जो कॉपीराइट क्लेम मिलता है उसका भी डर नहीं रहेगा। जो आपको कॉपीराइट क्लेम आता है वो फेक कॉपीराइट होता है, आप उसे यूट्यूब से मेल करके हटवा सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे साउंड पे क्लिक करते हैं। यहाँ से दोस्तों हम साउंड जो बैकग्राउंड है, जो हम बैकग्राउंड यूज़ करते हैं, यूट्यूब वीडियो बनाते हैं उनमें बैकग्राउंड यूज़ करते हैं, वहाँ से हम डाउनलोड कर सकते हैं। जो बैकग्राउंड में म्यूजिक चलता है उसे डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे कंट्री वाइज ऑडियो फाइल बाई कंट्री, दोस्तों इस पर हम क्लिक करते हैं, देखते हैं। यहाँ से हम कंट्री वाइज, तो यहाँ से देखो दोस्तों जो ये ऑडियो है ये मैं आपको चला के दिखा देता हूँ। चलो बंद कर देता हूँ दोस्तों यहाँ से आप इस तरह डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के लिए आपको यहाँ पे क्लिक करना है नीचे, इसको डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों बहुत आपको छोटे छोटे अच्छे अच्छे आपको बैकग्राउंड देखने के लिए मिल जाएंगे। दोस्तों मैंने यहाँ पे पहले ईयरफोन लगा रखा है, इसकी वजह से आपको इसका साउंड वॉइस नहीं आएगी। तो दोस्तों आप यहाँ से नो कॉपीराइट वीडियो इमेज यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो भले ही लंबी हो गई लेकिन आपके लिए अच्छी वीडियो लेके आता हूँ, जो भी वीडियो लेके आता हूँ अच्छी वीडियो लेके आता हूँ। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो आप इस वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट करना, शेयर सब्सक्राइब करना दोस्तों। और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और दोस्तों आपने सब्सक्राइब कर लिया तो दोस्तों आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों यहाँ से आप वीडियो अपलोड भी कर सकते हैं। यहाँ से देखो दोस्तों यहाँ अपलोड वाला दिखाई दे रहा है, यहाँ से आप अपलोड करके पैसा भी कमा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये तो हुआ दोस्तों पहला तरीका। दोस्तों आपको मैं दूसरा तरीका और बताता हूँ। सॉरी दोस्तों, यहाँ पे आपको यूट्यूब स्पेस दे के लाइब्रेरी टाइप करना है। यहाँ पे मैं यूट्यूब लाइब्रेरी, दोस्तों सर्च बॉक्स में लाइब्रेरी, यूट्यूब लाइब्रेरी टाइप करने के बाद आपको नीचे आना है, ऑडियो लाइब्रेरी पे आपको क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप ऑडियो लाइब्रेरी पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे एक पेज ओपन होगा, वहाँ पे आएंगे। दोस्तों आप इसे डायरेक्टली वहाँ से भी आ सकते हैं, लेकिन मैं आपको स्टेप बाई स्टेप बता रहा हूँ। दोस्तों यहाँ से आप जो नो कॉपीराइट फ्री इमेज हैं यूट्यूब के हैं, यहाँ से आप इन्हें डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों इनको जो भी आपको जितने टाइम का चाहिए वो यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों ये फ्री म्यूजिक है, ये साउंड इधर है साउंड इफ़ेक्ट। दोस्तों इसमें आपको ये हैं दोस्तों साउंड इफ़ेक्ट हैं। दोस्तों आप अपनी वीडियो के अंदर साउंड इफ़ेक्ट डालते हैं तो उनका भी कॉपीराइट आने का चांस ही नहीं रहता। दोस्तों ये यहाँ से आप आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों ये वीडियो भले ही लंबी हो लेकिन वीडियो अच्छी है। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। दोस्तों अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करना,
चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, जिससे कि जो जिस भाई को कॉपीराइट आ गया वो डर ना जाए कि मेरा कॉपीराइट आ गया, अब मैं चैनल पे अब क्या करूँ, कुछ नहीं हो सकता। तो डरने की बात नहीं, आपको यहाँ से आप कि जितने चाहे सॉन्ग डाउनलोड कर सकते हैं, आपको कॉपीराइट नहीं आएगा। तो दोस्तों मिलते हैं आपको अगली वीडियो में।